अस्सलाम वालेकुम जी। मैं जी अब जैपनीज हीटर नई एलपीजी गैस पर चलेंगे इंशाल्लाह। बहुत ही कम गैस में इनका बेहतरीन रिजल्ट है और एनर्जी सेव रहेंगे। इनका बिजली का बहुत कम वाट पर ये इस्तेमाल होते हैं। ये देखिए हमने एलपीजी को किया से कन्वर्ट और ये अब इसे सिलेंडर गैस पर हम चलाने लगे। तो एलपीजी भी कन्वर्ट किए गए हैं और इनका बेहतरीन रिजल्ट जा रहा है और बहुत कामयाब चीज़ें ये जैपनीज हीटर। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज़।